एक कैटालिटिक कन्वर्टर हमने इस गाड़ी का चेंज कर दिया। चेंज करने की जो वजह है वो आपके साथ शेयर करते हैं। इसके अंदर सिरामिक फिल्टर मौजूद होते हैं जो कि किसी ने निकाल लिए, निकाल के यहाँ से कट दिया और कट देने के बाद इसके अंदर लोहे वाली पतरी लगाई और पतरी लगा के उसको सुराख कर दिए, जिसके बाद इस गाड़ी का बैड साउंड बहुत ज्यादा हो गया। जो कि कस्टमर गाड़ी चलाते थे तो उसके बाद गाड़ी के अंदर इतना शोर आता था कि अंदर बैठा बंदा तंग आ जाता था कि ये फड़ की आवाज इतनी ज्यादा कहाँ से आ रही है। जब ये गाड़ी अल शरीफ ऑटो पे आई तो हमने चेक किया इस गाड़ी का कैटालिटिक कन्वर्टर इसके अंदर सिरामिक फिल्टर मौजूद ही नहीं है। तो फिर हमने इस गाड़ी को कैटालिटिक कन्वर्टर नया डाला है, आप चेक कर सकते हैं। नया कैटालिटिक कन्वर्टर डालने के साथ गाड़ी की पिक, एवरेज और गाड़ी का साउंड बेहतरीन हो जाएगा। यहाँ तक कि आपकी गाड़ी की अगर गियर शिफ्टिंग के अंदर मसला आ रहा है तो भी काफी हद तक इससे क्लियर हो जाएगा। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार, गुजरांवाला रोड, जनाब चौक, हैदराबाद। अल्लाह हाफिज।